Hello students, a very very good morning to all of you. Welcome to my channel. This is a very important class on previous year question paper, and today we will start June 2006 second paper. So today is the first part of the video. We will discuss 25 questions of this paper. But before starting, I want to give you a brief introduction about myself. My name is Rishi Mukherjee. I have qualified NTA UGC NET exam in English Literature 3 times and have also qualified West Bengal State examination. I have 1 year of teaching experience. Moreover, I have also taught in NPTEL online course from IIT Madras 3 times. Good morning, Suman. Good morning, Rajkishore. Welcome. And this is the link of my Telegram channel. I have also posted the link in the description box. So, jinhone bhi join nahi kiya hai, zarur join kar lo to get notifications of all important classes. And also, please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel so that many more new learners can join. Good morning, Archana. Welcome. And these are the timings of the classes. So, Monday to Friday, aapke liye classes mil rahe hai, Saturday, Sunday off. So, don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. Okay. So, chalo start karte hain aaj ka MCQ session. Jo bhi students video ko dekh rahe ho, ek baar please like and share kar do taki aur bhi student join kar sake. Good morning, Anshita. Welcome. Good morning, Nazreen. Welcome. I hope I am audible to all of you. Okay. So, chalo start karte hain aaj ki MCQ session. So this is your first question. Existentialism in its religious aspect goes back to Soren Kierkegaard, Jean-Paul Sartre, Albert Camus, Martin Heidegger. So you can answer in the comment section. So we have already discussed existentialism as the literary theory. So kya hoga iska answer? Very easy question, I think. Okay, Archana is saying D, Martin Heidegger. Nazreen is also saying D, Martin Heidegger. Okay, Rajkishore bhi D keh rahe hain. ओके बट इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी नहीं है. दैट इज एक्चुअली ऑप्शन नंबर ए, सोरेन किर्केगार्ड, जो जिन्होंने एग्जिस्टेंशियलिज्म स्टार्ट किया था. वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट सोरेन किर्केगार्ड एंड हिज फिलोसॉफी. सो यस, इसका करेक्ट आंसर है ए. नो, इट इज नॉट मार्टिन हेडेगर, इट इज ए सोरेन किर्केगार्ड. ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट आंसर. ए इज द करेक्ट आंसर. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं. क्वेश्चन नंबर टू. In which book does Thomas Carlyle discuss condition of England question? This is also very important question. किसने कौन सी बुक में कार्लाइल ये डिस्कस किया था? Sartor Resartus on heroes, heroship and heroic in history, Chartism or French Revolution? Good morning, Cherry. Welcome. Okay, Archana is saying B, on heroes, heroship and heroic in history. Okay, Nazreen Cherry B keh rahe hain. Good morning, Varsha. Welcome. Okay, Rajkishore is also saying B. Suman bhi B keh rahe hain. No, it is not B, it is option number C, Chartism. Chartism में कार्लाइल ने यह बताया था अबाउट कंडीशन ऑफ इंग्लैंड क्वेश्चन. तो ये इस फ्रेज का क्या मीनिंग है मैंने आपको बताया था. कंडीशन ऑफ इंग्लैंड, दिस पर्टिकुलर फ्रेज रेफर्स टू द वर्किंग क्लास पीपल एंड द कंडीशन ऑफ वर्किंग क्लास पीपल इन इंग्लैंड ड्यूरिंग इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, उसके बारे में यहाँ पर बात हो रही है. सो ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट आंसर, Chartism.
Yes, Chartism is the correct answer. In this particular book, Carlyle has coined the phrase. Okay, next question में जाते हैं. Question number 3. When was the first folio of Shakespeare's plays published? Very easy question. I hope you all know. First folio कब publish हुआ था? 1623, 1603, 1634, 1599. तो जो भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हो एक बार प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना ताकि और भी स्टूडेंट ज्वाइन कर सके. यस, गुड मॉर्निंग ज्योति, वेलकम. ओके, आप सब ये कह रहे हो 1623. यस यस यस, एब्सोल्युटली राइट. 1623 इज द करेक्ट आंसर, जब फर्स्ट फोलियो पब्लिश हुआ था. यस, एब्सोल्युटली राइट. 1623. ओके, तो इसमें तो डिस्कस करने का कुछ नहीं है. मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वन. हु सेड दैट हैमलेट इज एन आर्टिस्टिक फेलियोर. वेरी वेरी फेमस स्टेटमेंट. ये किसने कहा था? बेन जॉनसन, डॉक्टर जॉनसन, एलियट और विल्सन नाइट्स. ओके, अर्चना इज सेइंग सी, एलियट. सुमन भी सी. ओके, अच्छा, सुमन पिछले क्वेश्चन का आंसर दे रहे थे. वन, यस, वन इज द राइट आंसर. तो यहाँ पर क्या है? ओके, सी बता रहे हूँ. नजरीन इज ऑल्सो सेइंग सी. Rajkishore is also saying C. Okay. Yes, yes, absolutely right. C is the correct answer. T.S. Eliot ने ये कहा था. And वो कौन सी ऐसे में उन्होंने कहा था? Hamlet and his problems. Hamlet and his problems. And ये भी उन्होंने बताया था. Hamlet is an artistic failure. हमने discuss किया था T.S. Eliot as a critic. और उन्होंने और एक बहुत important statement बताया है कि Hamlet is the Mona Lisa of English literature. Hamlet is the Mona Lisa of English literature. So Mona Lisa is a symbol of mystery, is a symbol of mysticism rather. So Hamlet उसी type of एक mysterious play है जिसमें मतलब जो action है वो बहुत ही unpredictable है in that sense. तो बहुत सारे कारण उन्होंने दिए थे. तो ये दोनों बहुत important statement है related to Hamlet. जो टी एस एलियट ने कहा था कि हैमलेट इज एन आर्टिस्टिक फेलियर एंड ऑल्सो हैमलेट इज द मोनालिसा ऑफ इंग्लिश लिटरेचर. यस, सी इज द राइट आंसर. क्विज में ये क्वेश्चन, हाँ, क्विज में ये क्वेश्चन बहुत बार आते हैं. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड ऑल्सो वेरी इजी. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं. विच कॉमेडी इज अटैक्ड बाई स्टील इन द स्पेक्टेटर. रिचर्ड स्टील. रिचर्ड स्टील ने कौन सी कॉमेडी को अटैक किया था इन द स्पेक्टेटर? द मैन ऑफ मोड, द कंट्री वाइफ, द डबल डीलर, द वे ऑफ द वर्ल्ड. यू ऑल नो दैट ऑल ऑफ दीज आर रेस्टोरेशन कॉमेडी ऑफ मैनर्स. ओके, अर्चना इज सेइंग बी, द कंट्री वाइफ. ओके, बाकी सभी बताओ. बी, नाजरीन इज सेइंग सी, द डबल डीलर. ओके, ओके, राजकिशोर इज ऑल्सो सेइंग सी. ज्योति भी सी कह रहे हैं. बट इसका करेक्ट आंसर है एब्सोल्युटली ऑप्शन नंबर बी, द कंट्री वाइफ. तो आप सभी ऑप्शन बता रहे हो बी सी डी, बट बी इज द करेक्ट आंसर, द कंट्री वाइफ. इसका प्ले है विलियम विचार्ले. विलियम विचार्लेस प्ले द कंट्री वाइफ दैट वॉज क्रिटिसाइज्ड और अटैक्ड बाई स्टील इन द स्पेक्टेटर. यस, बी इज द करेक्ट आंसर.
बी। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। Whose child was praised by Johnson, Samuel Johnson, as elegant but not ostentatious, familiar but not coarse? किसके स्टाइल के बारे में सैमुअल जॉनसन ने ये कहा था? एडिशन, बेकन, ब्राइडन, लैम। यस चेरी, पिछले क्वेश्चन का आंसर भी था द कंट्री वाइफ। तो इसका आंसर क्या है, किसके स्टाइल के बारे में जॉनसन ने ये कहा था, सैमुअल जॉनसन? ओके अर्चना इज सेइंग सी, नाजरीन इज आल्सो सेइंग सी, ज्योति भी सी कह रहे हैं। ओके ब्राइडन, राजकिशोर इज आल्सो सेइंग सी, नो इट इज नॉट ब्राइडन, इट इज एडिशन, जोसेफ एडिशन। देखो ये कमेंट अच्छे से एक बार पढ़ लो, एलिगेंट बट नॉट ऑस्टेंटेशियस, फेमिलियर बट नॉट कोर्स, मतलब दोनों के बीच में, एलिगेंट है लेकिन ऑस्टेंटेशियस नहीं है, फेमिलियर है लेकिन कोर्स नहीं है। तो इट इज एन एग्जाम्पल ऑफ मिडल स्टाइल, एडिशन जिस स्टाइल में लिखा था, एडिशन के सभी एसे को हम कहते हैं ऑल एसेज आर रिटन इन मिडल स्टाइल। तो ये मिडल स्टाइल के बारे में सैमुअल जॉनसन ने ये कहा था कि एडिशन हैज रिटन इन दैट पर्टिकुलर स्टाइल, जो जिसमें कुछ भी चीजें एक्स्ट्रा नहीं है, मतलब दोनों एक्सट्रीम के बीच में एक स्टाइल उन्होंने चूज किया, दैट इज वाई इट इज नोन एज मिडल स्टाइल। जैसे बेकॉन की स्टाइल को हम जानते हैं एपोरिस्टिक स्टाइल, राइट, बहुत ही कंसाइज एंड प्रिसाइज स्टेटमेंट बेकॉन लिखते थे बट वेरी मीनिंगफुल। सो एडिशन के स्टाइल को कहा जाता है मिडल स्टाइल एंड जॉनसन इज टॉकिंग अबाउट दैट हियर। सो इट इज ऑप्शन नंबर ए, जोसेफ एडिशन। यस ए इज द करेक्ट आंसर। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। Who in epistle to Dr. Arbuthnot was willing to wound but afraid to strike? Epistle to Dr. Arbuthnot written by Pope. तो कौन से character को उन्होंने character के लिए उन्होंने ये line use किया था? Willing to wound but afraid to strike. Shaftesbury, Lord Hervey, Addison or Dryden? ओके अर्चना इज सेइंग कंफ्यूज्ड बिटवीन ए एंड बी, शाफ्ट्सबरी एंड लॉर्ड हार्वे। ओके नाजरीन इज सेइंग ए, शाफ्ट्सबरी। ज्योति इज आल्सो सेइंग ए, शाफ्ट्सबरी। राजकिशोर इज आल्सो सेइंग ए। ओके आप तो शाफ्ट्सबरी बता रहे हो बट यहाँ पर आंसर वही है जो आपने पिछले क्वेश्चन का दिया था, दैट इज ड्राइडन। इसका करेक्ट आंसर है ड्राइडन, जो आप प्रीवियस क्वेश्चन में बता रहे थे। तो ड्राइडन के बारे में उन्होंने ऐसा कहा था, विलिंग टू वुंड बट अफ्रेड टू स्ट्राइक। यस ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर, जॉन ड्राइडन। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 8। सरियलिज्म वाज लॉन्च्ड इन फ्रांस बाय, वेरी इजी क्वेश्चन, किसने लॉन्च किया था? आंद्रे ब्रेटन, स्टीफन मेलार्म, लुई आरागोन और चार्ल्स बोदलेयर। आयशा आप बहुत पीछे चल रहे हो, आई थिंक आप पिछले क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो। वी आर डूइंग नाउ क्वेश्चन नंबर 8, आप थोड़ा सा रिफ्रेश कर लो, ठीक है? ओके चेरी इज सेइंग ए, आंद्रे ब्रेटन, नाजरीन भी ए कह रहे हैं, आंद्रे ब्रेटन। यस अर्चना इज आल्सो सेइंग ए, आंद्रे ब्रेटन।
राजकिशोर भी ए कह रहे हैं, यस एब्सोल्युटली राइट, ए इज द करेक्ट आंसर, इट इज आंद्रे ब्रेटन, आंद्रे ब्रेटन इज द करेक्ट आंसर, जिन्होंने सरियलिज्म को लॉन्च किया था इन फ्रांस, ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट आंसर। ओके, तो अब बहुत शॉर्ट में देख लेते हैं व्हाट इज सरियलिज्म, दो हमने पहले डिस्कस किया था। तो एज अ लिटररी मूवमेंट इट वॉज ओरिजिनेटेड इन फ्रांस इन द अर्ली 1920s, एंड ये जो टर्म हम कह रहे हैं सरियलिज्म, एक्चुअली इट केम फ्रॉम द वर्ड सुपर रियलिज्म, एंड इस टर्म को कॉइन किया था ग्विलम एपोलिनियर, ग्विलम एपोलिनियर, हाँ यूरोप में, यस फ्रांस में स्टार्ट हुआ था चेरी, फ्रांस में स्टार्ट हुआ था इन द अर्ली 1920s, एंड ये जो टर्म भी कॉइन किया है एक फ्रेंच क्रिटिक ने जिसका नाम था ग्विलम एपोलिनियर, तो सुपर रियलिज्म को शॉर्ट करके सररियलिज्म कहा जाता है, एंड आंद्रे ब्रेटन ने इसको स्टार्ट किया बाय राइटिंग मैनिफेस्टो ऑफ सररियलिज्म, तो इन्होंने टर्म कॉइन किया एंड आंद्रे ब्रेटन ने इसको स्टार्ट किया। इट वॉज डेवलप्ड फ्रॉम डादाइज्म, तो ये सारे मूवमेंट हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, बस एक रिकैप के लिए मैं बता रही हूँ। तो अब इसका फीचर क्या है सररियलिज्म का, दे ट्राई टू प्रोजेक्ट द वर्किंग्स ऑफ अनकॉन्शियस माइंड इन आर्ट एंड लिटरेचर, तो अनकॉन्शियस माइंड जिससे पहले ये राइटिंग में कभी नहीं लाया, सॉरी नॉट राइटिंग, इन पेंटिंग, सो पेंटिंग में ये नहीं लाया गया था कि अनकॉन्शियस माइंड को प्रोजेक्ट करना, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट होता है। हाँ स्क्रीनशॉट ले सकते हो अंशिता, नो प्रॉब्लम, गुड मॉर्निंग सुप्रिया, वेलकम। तो ये जो वो बात कर रहे हैं कि अनकॉन्शियस माइंड इन आर्ट एंड लिटरेचर, अनकॉन्शियस माइंड को पोर्ट्रे करना, इसलिए सररियलिस्टिक पेंटिंग बहुत ही मतलब समझने में डिफिकल्ट होते, ठीक है। और क्या क्या फीचर है, रिवोल्ट अगेंस्ट लॉजिकल रीजन, स्टैंडर्ड मोरालिटी, सोशल नॉर्म्स, ऑन रेस्ट्रेंट्स ऑन क्रिएटिविटी, यस, तो जितने भी मतलब क्रिएटिविटी को रोकने के लिए, ट्रेडिशन को फॉलो करने के लिए जितने भी कोशिश की गई है उसके अगेंस्ट में एक रिवोल्ट, दिस पर्टिकुलर मूवमेंट, दैट इज व्हाई इट इज अ मॉडर्न एज मूवमेंट। तो सारे के सारे सोशल नॉर्म्स, लॉजिक, रीजन सबके अगेंस्ट में ये बात कर रहे हैं, एंड दैट इज व्हाई अगर आप सररियलिस्टिक पेंटिंग इंटरनेट में सर्च करके देखोगे तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, वेरी बिजार, डिसजॉइंटेड, शॉकिंग इमेजेस, जैसे वो अनकॉन्शियस को पोर्ट्रे कर रहे हैं। तो देखो अनकॉन्शियस इज ऑलवेज वेरी अनस्ट्रक्चर्ड, राइट, सो अनकॉन्शियस में कितने सारे हमारे डिजायर्स होते हैं जिसके साथ में भी एक के साथ दूसरे का कोई कनेक्शन नहीं है, एंड इट इज वेरी क्योटिक प्लेस। कॉन्शियस माइंड में हमारा लॉजिक एंड रीजन काम करता है, बट अनकॉन्शियस माइंड इज वेरी वेरी क्योटिक, वहां पर सब चीजें मतलब खिचड़ी बनकर रहती है, सो दैट काइंड ऑफ इमेजेस आर देयर, इसलिए पेंटिंग को अगर आप देखोगे तो बहुत ही शॉकिंग लगेगा, बिकॉज इट्स नॉट लाइक द नॉर्मल पेंटिंग। सिंबल्स आर यूज टू टेल अ स्टोरी, फॉलोज नो लॉजिकल पैटर्न, ब्रोकन सिंटैक्स, नाइटमेयरिश सीक्वेंसेस, सररियलिस्टिक वर्क में भी ये सारे चीजें, एंड दीज आर द राइटर्स और पेंटर्स जो एसोसिएटेड है इसके साथ, थॉमस पिंचन, डेविड गैस्कॉइन, ह्यू साइक्स डेविस, फिलिप लेमेंशिया, लुई अरागोन, सो दीज आर द ऑथर्स, ठीक है। तो ये था ब्रीफ मतलब अगर फीचर्स की बात करें, सो दीज आर द फीचर्स ऑफ सररियलिज्म। ओके, हम नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, हु इज नॉट अ पाइलॉन पोएट, पाइलॉन पोएट कौन नहीं है, डब्ल्यू एच ऑर्डन, स्टीफन स्पेंडर, सी डे लिविस और डब्ल्यू बी येट्स। ओके सुप्रियो इज सेइंग डी, डब्ल्यू बी येट्स, आयशा भी डी कह रहे हैं, ज्योति भी डी कह रहे हैं, नाजरीन इज ऑल्सो सेइंग डी, यस यस एब्सोल्युटली राइट, इट इज ऑप्शन नंबर डी, डब्ल्यू बी येट्स, जो इस ग्रुप में नहीं आते हैं। तो पाइलॉन पोएट कौन है, बेसिकली दे आर रेफर टू एज पाइलॉन पोएट, स्टीफन स्पेंडर ने एक पोएम लिखा था द पाइलॉन्स, तो उस पोएम के नाम से ये ग्रुप को कहा जाता है पाइलॉन पोएट। बेसिकली ग्रुप में जो पोएट्स है वो ऑर्डन ग्रुप का ही मेंबर्स है, सो डब्ल्यू एच ऑर्डन, स्टीफन स्पेंडर, सिसिल डे लिविस, बाकी जितने भी पोएट्स हैं वो सारे के सारे ये पाइलॉन पोएट्स के ग्रुप में आते हैं, एंड बेसिकली 1930s के आसपास जो भी पोएट्स हैं तो उनका ये ग्रुप था पाइलॉन पोएट्स, एंड दे बेसिकली रोट अबाउट टेक्नोलॉजी एंड मॉडर्निटी,
तो स्टीफन स्पेंडर का ये पोएम था द पाइलॉन्स, जहां से ग्रुप का नाम हुआ पाइलॉन पोएट्स। तो उस ग्रुप में ये मेंबर नहीं है, बाकी सारे मेंबर्स है। यस, ए ग्रुप ऑफ ब्रिटिश पोएट बट इन द मॉडर्न मिड मॉडर्न एज इन दैट सेंस। यस, मैक्स पॉन्डे, हाँ लिविस ने कहा था इसको, मैक्स पॉन्डे थैटराइज करके। गुड मॉर्निंग ज्योति, वेलकम। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। व्हिच नेम इज एसोसिएटेड विद द कंट्रोवर्सी ओवर टू कल्चर्स, साइंस सॉरी साइंटिफिक एंड लिटररी। ये कंट्रोवर्सी के साथ किसके नाम एसोसिएटेड है? रॉबर्ट लिंड, सीपी स्नो, विल्सन नाइट और बर्ट्रांड रसल। अच्छा, आज भी क्या वॉइस बीच बीच में ब्रेक हो रहा है या फिर आज ऑडियो सही है? कल जैसे हो रहा था, आई एम ट्राइंग टू फिक्स द प्रॉब्लम, बट क्या आज भी वही प्रॉब्लम हो रही है या फिर आप क्लियरली सुन पा रहे हो, एक बार बता दो। ओके, क्लियर है। ओके, तो यस, आप सी कह रहे हो, विल्सन नाइट कह रहे हो आप, क्वेश्चन नंबर 10। नो, इट इज नॉट विल्सन नाइट, इट इज ऑप्शन नंबर बी, सी पी स्नो। सी पी स्नो इज द करेक्ट आंसर। अच्छा, आज क्लियर है। ओके, तो यस, सी पी स्नो इज द करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर बी, ऑप्शन नंबर बी इज राइट, सी पी स्नो। ठीक है, सी पी स्नो का नेम इसके साथ एसोसिएटेड है फॉर द रिलेटेड टू द कंट्रोवर्सी ओवर द टू कल्चर, साइंटिफिक एंड लिटररी। यस, बी इज द करेक्ट आंसर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। हाँ, मैं हेडफोन से अभी बता रही हूँ। ओके, तो यस, द शील्ड ऑफ अकिलिस इज रिटन बाय, वेरी फेमस पोएम, किसका पोएम है? होमर, एस्काइलस, ओडिन और स्पेंडर। चेरी, चेरी क्या बात है, आप इतने गुस्से में क्यों हो? ओके, सी कह रहे हो आप, WH ऑर्डन। ओके, ज्योति सेइंग बी, यस, इट इज रिटन बाय ऑर्डन, एब्सोल्युटली राइट। हम जब मॉडर्न पोएट की बात करेंगे, वी विल श्योरली टॉक अबाउट ऑर्डन। ऑर्डन का एक पोएम शायद आप सबने पढ़ा है, अननोन सिटीजन, हमारे भी ग्रेजुएशन के सिलेबस में था, अननोन सिटीजन, वेरी ब्यूटिफुल पोएम। सो यस, इट इज ऑप्शन नंबर सी, WH ऑर्डन। एंड फील्ड ऑफ अकिलिस आपको टाइटल से ही पता चल रहा है, इट वाज ओके, इट वाज पब्लिश्ड इन 1952। तो ये जो पोएम है, इट वाज एक्चुअली रिटन ऑन द बेसिस ऑफ बुक 18 ऑफ इलियाड। अगर इसका सोर्स कहा जाए तो इलियाड के जो स्टोरी है उसमें बुक 18 के स्टोरी के ऊपर ये बेस्ड है। ठीक है, एंड इट इज एक्चुअली टॉकिंग अबाउट दैट पर्टिकुलर शील्ड, जिस शील्ड को यूज करके एकिलिस फॉट विथ हेक्टर, उस शील्ड की बात हो रही है। यस, सी इज द करेक्ट आंसर, WH ऑर्डन। हाँ राइट चेरी, 1952 में ये पब्लिश हुआ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। नक्शल लव मेक्स मैनकाइंड, फ्रेंडली लव परफेक्ट्स इट, बट वांटन लव कोरप्ट्स एंड एम्बेसेस इट। व्हेयर डू दीज वर्ड्स ऑकर? ओल्ड टेस्टामेंट, बेकॉन्स एसे, थॉमस ब्राउन, जॉन बनियन। ओके, तो इसका आंसर क्या है? दिस इज अ वेरी फेमस लाइन एंड इसके मतलब वर्क से बहुत क्वेश्चन आते हैं। सो व्हाट इज द सोर्स ऑफ दीज लाइन्स?
Okay, Nazreen is saying C. Thomas Brown. Jyoti is saying B. Bacon is C. ओके चेरी इज सेइंग सी. अच्छा तो बी सी के बीच में आंसर है, या तो बेकॉन से या फिर थॉमस ब्राउन. ओके वर्षा इज ऑल्सो सेइंग बी बेकॉन से. तो यस यस इसका जो करेक्ट आंसर है एब्सोल्युटली राइट. आपको ये लाइन पढ़कर ही पता चल रहा है इट इज बेकॉन से बिकॉज एपोरिस्टिक स्टाइल यहाँ पर है. तो यस बी इज द करेक्ट आंसर. एंड इसको अगर हम बात करें तो ये एसे का नाम क्या है, ऑफ लव इज द नेम ऑफ द एसे, जिस एसे से ये लाइन लिया गया है. Yes, absolutely right. It is Bacon's Essay of Love. Option number B is the correct answer. Okay, हाँ B है, right theory B है. Okay, next question में जाते हैं. Question number 13. Very easy question. Apology for poetry is a rejoinder to Symposium and Agnostics Apology, the School of Abuse or Complaints. Very easy question. आप सब जानते हो, तो जल्द ही बता दो. ओके सुप्रियो इज सेइंग सी द स्कूल ऑफ अब्यूज. ज्योति नसरीन भी सी कह रहे हैं द स्कूल ऑफ अब्यूज. ओके यस ओके आयशा इज ऑल्सो सेइंग सी. एब्सोल्युटली राइट इट इज स्कूल ऑफ अब्यूज ऑप्शन नंबर सी. एंड ये किसका वर्क है, रिटन बाय स्टीफन गॉसन. इट वॉज रिटन एज अ रिप्लाई टू द स्कूल ऑफ अब्यूज. यस वेरी इजी क्वेश्चन, वेरी इजी क्वेश्चन. एपोलॉजी फॉर पोएट्री. It is written by Philip Sidney. It is written as a response to Stephen Gosson's work, School of Abuse. Yes, right, Cherry? Written by Sidney. And School of Abuse is written by Stephen Gosson. Yes, C is the correct answer. Okay, moving on to next question. Astrophil is an elegy on. Another very easy question. Walter Raleigh, James the First, Philip Sidney or Thomas Watt? ओके सुप्रियो इज सेइंग सी फिलिप सिडनी. क्वेश्चन नंबर 14 फिलिप सिडनी. यस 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 एब्सोल्युटली राइट. इट इज सी और सी जिन्होंने भी कहा है. फिलिप सिडनी इज द करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी. तो यस इट इज एन एलिजी रिटन ऑन द डेथ ऑफ फिलिप सिडनी. यस सी इज द करेक्ट आंसर. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं. क्वेश्चन नंबर 15. मिल्टन कोमस इज वेरी इजी क्वेश्चन. एन एलिगोरी अ मास्क एन ओड और अ लिरिक. मिल्टन कोमस इज ओके सुप्रियो इज सेइंग बी अ मास्क. यस ओके यस यस एब्सोल्युटली राइट. बी इज द करेक्ट आंसर कोमस. हम मिल्टन के बारे में बहुत जल्द ही बात करेंगे आफ्टर कंप्लीटिंग द सीरीज ऑफ मेटाफिजिकल पोएट्स. वी विल टॉक अबाउट मिल्टन. यस यस ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट आंसर अ मास्क. कोमस इज अ मास्क. एंड इसका सब टाइटल था A mask presented at Ludlow Castle. Ludlow Castle. That was the subtitle. Okay. Next question में जाते हैं. Question number 16. The conquest of Granada is A or N? क्या है basically? Heroic play, history play, romantic comedy or revenge tragedy?
Okay, Jyoti is saying B, history play. ओके चेरी इज सेइंग ए, नाजरीन इज सेइंग बी. अच्छा ए बी के बीच में आंसर आ रहे हैं हीरोइक प्ले और हिस्ट्री प्ले. ओके अर्चना इज सेइंग डी, रिवेंज ट्रेजेडी, मे बी डी. ओके तो सभी ऑप्शन आप सब बता रहे हो सिर्फ सी को छोड़कर. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हीरोइक प्ले रिटन बाय जॉन ड्राइडन. ड्राइडन ने लिखा था हीरोइक प्लेज और हीरोइक ट्रेजेडीज. So, Conquest of Granada, Aurangzeb, all these works are part of heroic play. Option number A is the correct answer. Yes, A is the correct answer. Okay, next question में जाते हैं, question number 17. Yes, Anshita is right, it is A. Pathetic fallacy means, हमने discuss किया था figures of speech के class में, pathetic fallacy. हाँ, Dryden का है चेरी, right? Dryden का play है, Conquest of Granada. Okay. So next question is pathetic fallacy means, pathetic fallacy का क्या meaning है? Building up misplaced pathos, making a sad error, treating inanimate objects as animate or investing objects with human emotion. Yes, tragedy, tragedy. Heroic tragedy basically. तो heroic tragedy तो option में नहीं है, heroic play है. Yes. यस हाँ ज्योति ने सही कहा है. यस 1671 में इसको लिखा गया था बट पब्लिश्ड इन 1672. 16 का आंसर बताओ. 16 का आंसर ए है ज्योति, हीरोइक प्ले. इट्स अ हीरोइक प्ले, ऑप्शन नंबर ए. ओके अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आप दे रहे हो सी एंड डी. ओके क्वेश्चन नंबर 17. Yes, इसका जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर 17 का दैट इज डी. ऑप्शन नंबर सी देखो जो कह रहे हैं ट्रीटिंग इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स एज एनिमेट, ये काम होता है पर्सोनिफिकेशन का, राइट? जब हम किसी इनएनिमेट ऑब्जेक्ट को एनिमेट ऑब्जेक्ट की तरफ ट्रीट करते हैं. बट ऑप्शन नंबर डी जो है इन्वेस्टिंग ऑब्जेक्ट्स विथ ह्यूमन इमोशंस, दैट इज पैथेटिक फैलेसी. तो इसमें हमने क्या देखा डेफिनेशन में कि नेचर इज शोइंग इंटरेस्ट ऑन ह्यूमन एक्शन. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं कि द रिवर साइड सीइंग माय सोरो, तो इसमें देखो क्या हो रहा है, रिवर इज एन इनएनिमेट थिंग और अ नेचुरल ऑब्जेक्ट, तो वो हम मेरी सोरो में साई कर रहे. तो ये जो साई वाला जो इमोशन है दैट इज एक्चुअली नॉट ही एक्चुअली द रिवर इज ऑलमोस्ट इंटरवीनिंग इन टू माई सोरो, नेचर इज वीपिंग. अगर मैं इस तरीके से कहूं तो ये पर्सोनिफिकेशन नहीं, ये पैथेटिक फैलेसी है कि जो मतलब ह्यूमन इमोशन में जो इंटरवीन कर रहे हैं या फिर जो बाहर से मतलब जिसको हम कहते हैं इंटरफेयर करना, तो वो एग्जांपल अगर हो तो दैट इज पैथेटिक फैलेसी. यस तो ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर हियर. एंड सी जो आप बता रहे थे सी इज एक्चुअली पर्सोनिफिकेशन, यस रिलेटेड टू ह्यूमन इमोशन, पैथेटिक फैलेसी. रास्किन ने ये टर्म को कॉइन किया था इन मॉडर्न पेंटर्स. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन इज डी, प्रोफंडिस इज, ये क्या है, अ वर्ड प्ले, अ प्रोज रोमांस, अ नॉवल, अ कलेक्शन ऑफ प्रोज पोएम्स. पब्लिश्ड इन 1845.
Okay, Jyoti is saying A, horse play. The flower dancing in the breeze. Flower dancing in the breeze. No, Jyoti, this is personification. देखो flower dance कर रहे हैं मतलब ये normal statement है. अगर मैं ये कहूँ स्टेटमेंट को थोड़ा सा चेंज करके अगर मैं ये कहूँ कि द फ्लावर डांसिंग बिकॉज आई एम हैप्पी और सीइंग माय हैप्पीनेस द फ्लावर इज डांसिंग. अगर मैं इस तरीके से कहूँ तो वो पैथेटिक फैलेसी होगा कि मेरा जो इमोशन है सैडनेस हो हैप्पीनेस हो उसमें नेचर का एक इन्फ्लुएंस आ रहा है या फिर नेचर उसके द्वारा इन्फ्लुएंस्ड हो रहा है. ठीक है तो नॉर्मली अगर मैं बात करूँ फ्लावर इज डांसिंग तो उसमें पर्सोनिफिकेशन ही आ जाएगा. बट अगर ह्यूमन इमोशन में वो घुस रहे हैं इस टाइप ऑफ मीनिंग अगर है तो अगर मैं उसके साथ ये लाइन जोड़ दूँ कि द फ्लावर डांसिंग इन द ब्रीज सीइंग माई हैप्पीनेस तो ये हो जाएगा पैथेटिक फैलेसी. ठीक है ओके. अर्चना इज सेइंग डी अ कलेक्शन ऑफ प्रोज पोएम्स. अच्छा यस तो इसका जो करेक्ट आंसर है यस एब्सोल्युटली राइट ऑप्शन नंबर डी इट इज द कलेक्शन ऑफ प्रोज पोएम्स. तो ये किसका वर्क है सस्पीरिया डी प्रोफंडिस. इट इज बाय डी क्विंसी थॉमस डी क्विंसी सस्पीरिया डी प्रोफंडिस. तो ये वर्क है थॉमस डी क्विंसी का एंड बेसिकली इट इज द कलेक्शन ऑफ एसेज. बट एसेज को इस तरीके से लिखा गया एज इफ इट इज द कलेक्शन ऑफ प्रोज्ड पोएम. तो प्रोज्ड पोएम की टाइप में एसे को लिखा गया था. बेसिकली इसमें एसे ही है बट लिखने का स्टाइल इस टाइप ऑफ था इसलिए इसको प्रोज पोएम कहा जा रहा है. यस एब्सोल्युटली राइट सस्पीरिया डी प्रोफंडिस इट इज इट वाज पब्लिश्ड इन 1845 एंड रिटन बाय डी क्विंसी. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं क्वेश्चन नंबर 19. द गेट्स ऑफ पैराडाइज इज द वर्क बाय विलियम ब्लेक रॉबर्ट सदी जॉन मिल्टन दांते अलिघेरी. Yes, yes, right, Jyoti. De Profundis is also a book by Oscar Wilde. And Suspiria De Profundis is written by Thomas De Quincey. And जो हमने डी हाँ जो हमने बात किया था तो De Profundis Suspiria De Profundis को भी शॉर्ट में कहा जाता है De Profundis. ठीक है सो आई होप यहाँ पर De Quincey की ही बात कर रहे हैं De Quincey का जो वर्क है. यस राइट सस्पीरिया डी प्रोफंडिस को भी शॉर्ट में डी प्रोफंडिस कहा जाता है. यस राइट बट ऑलमोस्ट टाइटल सेम है इसलिए याद रखना जरूरी है. अच्छा आप डी कह रहे हो इसका आंसर क्वेश्चन नंबर 19 दांते अलिघेरी. नो इट इज नॉट बाय दांते इट इज बाय विलियम ब्लेक. ये ब्लेक का वर्क है एंड ब्लेक ने तो ये पोएम लिखा था एंड ऑन द सेम टाइटल ये एक नॉवल भी है रिटन बाय अ पोलिश राइटर. नाम बड़ा खतरनाक है बट मैं बता देती हूँ शायद नहीं आएगा क्वेश्चन में. जर्जी आंड्रेज्युस्की इस टाइप ऑफ एक स्पेलिंग है. जर्जी आंड्रेज्युस्की दैट इज आल्सो अ नॉवेल रिटन बाय दिस पोलिश राइटर. एकदम सेम टाइटल है द गेट्स ऑफ पैराडाइज. ये एक पोएम भी है विलियम ब्लेक का. यहाँ पर ऑप्शन में ब्लेक है तो ब्लेक ही बताना होगा. एंड दांते सॉरी novel it is also a novel written by a polish writer Jerzy Andrzejewski. ठीक है तो दोनों ही याद रखना. शायद ये क्वेश्चन में नहीं आएगा बट स्टिल अगर है तो याद रखना जरूरी है. यस तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं क्वेश्चन नंबर 20. टेनिसन्स पोएम द प्रिंसेस डील्स विथ अ मॉरल डिलेमा वुमेन्स एजुकेशन अ चाइल्ड्स ड्रीम अ हिस्टोरिकल इवेंट. वेरी इजी क्वेश्चन. प्रिंसेस के बारे में आपने पढ़ा है. ठीक है तो वी हैव ऑल्सो टॉक्ड अबाउट दिस पोएम इन माई क्लास ऑन टेनिसन. ओके
Okay, Archana is saying B, women's education. Okay, Cherry is also saying B. Yes, absolutely right. It is women's education. Option number B is the correct answer. Yes, absolutely right. It is women's education. Okay. और पांच क्वेश्चन से आप जल्दी सॉल्व कर लो. क्वेश्चन नंबर 21. The character Sutton appears in. Very easy question. कौन से नॉवल सॉरी कौन से ड्रामा में सटल का कैरेक्टर आते हैं. एवरी मैन इन हिज ह्यूमर, एवरी मैन आउट ऑफ हिज ह्यूमर, वॉल्पोन और द एल्केमिस्ट. Okay, Archana is saying B, every man out of his humor. Okay, B, out of his humor. Okay, Supriyo is saying D. Yes, D is the correct answer. It is Alchemist. Not every man out of his humor. Alchemist mein jo matlab main character tha, not main, matlab protagonist nahi. बस इंपॉर्टेंट कैरेक्टर सो दैट इज सटल. यस द एल्केमिस्ट. ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर. यस डी इज राइट. नॉट एवरी मैन आउट ऑफ हिज ह्यूमर, इट इज इन द एल्केमिस्ट. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं. क्वेश्चन नंबर 22. हु कॉल्स शेली अ ब्यूटिफुल बट इनएफेक्चुअल एंजल बीटिंग द वॉइड ऑफ हिज लूमिनस विंग्स इन वेन. मैथ्यू आर्नल्ड, एस टी स्विनबर्न, टी एस एलियट, वाल्टर पेटर. वेरी इजी क्वेश्चन. मैंने शेली के क्लास में आपको बताया भी था. तो ये किसने कहा था. यस पीजी में था. हमारे भी पीजी में, पीजी के सिलेबस में था. एवरी मैन इन हिज ह्यूमर हमने ग्रेजुएशन में पढ़ा एंड एल्केमिस्ट था पीजी के सिलेबस में. यस वेरी इंपॉर्टेंट प्ले ऑफ. ओके आर्नोल्ड. आयशा इज सेइंग आर्नोल्ड. ऑप्शन नंबर ए. ओके सुप्रियो ज्योति सब ए बता रहे हैं. यस राइट. इट इज ऑप्शन नंबर ए. मैथ्यू आर्नल्ड का ये कमेंट था. एब्सोल्युटली राइट. ए इज द करेक्ट आंसर. यस ए इज द करेक्ट आंसर. ओके क्वेश्चन नंबर 23 में जाते हैं. हु सेड दैट डन इन हिज पोएट्री अफेक्ट्स द मेटाफिजिक्स. हम कल ही इसके बारे में बात कर रहे थे. तो ये किसने कहा था. जॉन ड्राइडन, सैमुअल जॉनसन, टी एस एलियट और ग्रियर्सन. ओके सुप्रियो इज सेइंग ए ड्राइडन. यस ज्योति भी ए कह रहे हैं. हाँ एब्सोल्युटली राइट. इट इज ड्राइडन. जॉन ड्राइडन का ये कमेंट था कि जॉन डन अफेक्ट्स द मेटाफिजिक्स. यस एब्सोल्युटली राइट. इट इज ऑप्शन नंबर ए. ओके 24 में जाते हैं. इन एब्सलम एंड अचितोफेल कोरा स्टैंड्स फॉर. कौन से कैरेक्टर को मतलब पोर्ट्रे किया गया है. एस्कोरा, द ड्यूक ऑफ बकिंगहम, चार्ल्स द सेकंड, अर्ल ऑफ शाफ्ट्सबरी और टीटस ओट्स. ओके अर्चना इज सेइंग सी. सुप्रियो इज सेइंग डी. ज्योति इज ऑल्सो सेइंग डी. ओके सो सी डी के बीच में आंसर आ रहे हैं. यस करेक्ट आंसर इज डी. टीटस
Peter's oats. D is the correct answer. Yes, absolutely right. D is the correct answer. Okay. Good morning, Kankan. But बहुत late हो गया. So this is the last question of today. Yes, this is the last question. The theme of Allegory of Love by C.S. Lewis is. इसका theme क्या है? Romantic love, courtly love, physical love और divine love. ठीक है, तो इसका आंसर आप करो. यहाँ पर मैं बता दूं कि आज शाम 7:30 बजे की क्या टॉपिक रहेगा. टुडे एट 7:30 PM वी विल टॉक अबाउट टू मेटाफिजिकल पोएट्स. हम बात करेंगे अब्राहम काउली एंड थॉमस कैरियू. इन दोनों पोएट को आज हम इवनिंग के क्लास में कंप्लीट करेंगे. यस, अच्छा, हाँ, राइट राइट. तो ये लास्ट क्वेश्चन है आज की क्लास का. आप आंसर बता दो. ओके, सुप्रियो इज सेइंग बी कोर्टली लव. ज्योति इज ऑल्सो सेइंग बी कोर्टली लव. ओके, सबका आंसर बी है. यस, एब्सोल्युटली राइट. इट इज ऑप्शन नंबर बी, कोर्टली लव. हाँ, राइट, इट इज कोर्टली लव. बी इज द करेक्ट आंसर. वेरी गुड. ओके, तो ठीक है, दैट इज द एंड ऑफ टूडेज क्लास. थैंक यू ऑल फॉर ज्वाइनिंग. जाने से पहले जरूर वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना. So this is the link of my Telegram channel. Those of you who have not joined yet, please join to get notifications of all important classes. And also please don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel so that many more new learners can join. So these are the timings of the classes. Monday to Friday aapke liye classes mil rahe hain, Saturday Sunday off. So don't forget to join me live. Please subscribe the channel and press the bell icon to get notifications. Okay, so thank you all. Have a nice day. Bye-bye. See you all today at 7:30 PM.